ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି କି ତୁମେ ସମସ୍ତେ କ୍ୟାଲ୍କ କିମ୍ବା ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଏହି ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଶିଖି ଯାଇଥିବ। ଏହି ଆଡଭାନ୍ସ ଭାଗ ଏହିଠାରେ ଶେଷ ହେବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଗୋଟିଏ ଲିଖିତ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ, ଯାହାକି କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷା ଦ୍ୱାରା କରାଯିବ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ କ୍ୟାଲ୍କ କିମ୍ବା ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ରେ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାହା ସବୁ ଶିଖିଲ, ସେହି ମଧ୍ୟରୁ କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ସିନାରିଓ ଅପସନ୍ କାହିଁକି ବ୍ୟବହାର କରାଯାଏ? ଯଦି ତୁମକୁ ତୁମର ଡାଟାକୁ ବାରମ୍ବାର ବଦଳାଇବା ପାଇଁ ହୋଇଥାଏ, ତୁମେ ସିନାରିଓ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏହା ତୁମକୁ ପୂର୍ବର ଡାଟା ଏବଂ ସେଥିରେ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଥିବା ଡାଟା ଉଭୟକୁ ଦେଖାଇଥାଏ। ତୁମେ କରିଥିବା ପରିବର୍ତ୍ତନଗୁଡ଼ିକୁ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏହିଗୁଡ଼ିକ ତୁମକୁ ବର୍ଡର୍ରେ ଏବଂ ଏହାର ନାମରେ ଦେଖାଯିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଫାଇଣ୍ଡ ଏବଂ ସର୍ଚ୍ଚ ଫର୍ମୁଲା ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ଫାଇଣ୍ଡ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟରେ ଗୋଟିଏ ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ସିମ୍ବଲକୁ ଖୋଜିପାରିବ, ଯେତେବେଳେ କି ଫାଇଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମର ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ସିମ୍ବଲ ତୁମର ଟେକ୍ସଟ ସହ ଅବିକଳ ସମାନ ହେବା ଆବଶ୍ୟକ। ସର୍ଚ୍ଚ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଟେକ୍ସଟରେ ଯେକୌଣସି ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ସିମ୍ବଲ ଇତ୍ୟାଦିକୁ ଖୋଜିପାରିବ, ଏହାର କେସ୍ ଟେକ୍ସଟ ସହିତ ନ ମିଶିଲେ ମଧ୍ୟ। ସର୍ଚ୍ଚ ଫର୍ମୁଲା କେସ୍ ସେନ୍ସିଟିଭ୍ ନୁହେଁ, ତେଣୁ ତୁମେ ଖୋଜିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିବା ଶବ୍ଦକୁ ଛୋଟ କିମ୍ବା ବଡ଼ ଅକ୍ଷର କିମ୍ବା ମିଶାଇ ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ? ସବଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ପୁରୁଣା ଟେକ୍ସଟକୁ ନୂଆ ଟେକ୍ସଟରେ ବଦଳାଇ ପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ମର୍ଜ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଏବଂ ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ସେୟାର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଡାଟାକୁ ତୁମର ସିଷ୍ଟମରୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସିଷ୍ଟମ ସହିତ ସେୟାର କରିପାରିବ ଏବଂ ତାହାକୁ ସେଠାରେ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ। ଏବଂ ମର୍ଜ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଅପସନ୍ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ବର୍ତ୍ତମାନ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ସହିତ ମର୍ଜ କରିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ସମ୍ ଇଫ୍ ଏବଂ ସମ୍ ଇଫ୍ସ ମଧ୍ୟରେ ପାର୍ଥକ୍ୟ କ'ଣ ଅଟେ? ତୁମେ ସମ୍ ଇଫ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ଗୋଟିଏ ନାମ ଏବଂ ଗୋଟିଏ କଣ୍ଡିସନ୍ ଦ୍ୱାରା ତୁମର ଡାଟାରୁ ସମ୍ କିମ୍ବା ଟୋଟାଲ୍ ବାହାର କରିପାରିବ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ତୁମର ଡାଟାରୁ ଦୁଇଟି କିମ୍ବା ଦୁଇଟିରୁ ଅଧିକ କଣ୍ଡିସନ୍ ଅନୁସାରେ ଟୋଟାଲ୍ କିମ୍ବା ସମ୍ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତୁମେ ସମ୍ ଇଫ୍ସ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ତୁମକୁ କୁହାଯାଇଥିବା ଯେକୌଣସି ଗୋଟିଏ ମାଧ୍ୟମରେ ତୁମର କ୍ୟାଲ୍କ ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ତୁମେ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶିଖିଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଡାଟାକୁ ତୁମର ସିଟ୍ରେ ଟାଇପ୍ କର। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଯଦି ତୁମକୁ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ଅନ୍ୟ କାହାକୁ ପଠାଇବା ପାଇଁ ହେବ, ତୁମେ ତାହା କେମିତି କରିବ? ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ଅନ୍ୟ କାହାକୁ ପଠାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ, ତେବେ ତୁମେ ତାହା ଦୁଇଟି ମାଧ୍ୟମରେ କରିପାରିବ। ପ୍ରଥମ ମାଧ୍ୟମଟି ତୁମେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁର ସେଣ୍ଡ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବ ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟ ମାଧ୍ୟମଟି ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲ୍ବାର୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି। ଏହା କରିବା ପାଇଁ ତୁମ ପାଖରେ ଆଉଟଲୁକ୍ରେ ଏକାଉଣ୍ଟ ଥିବା ଆବଶ୍ୟକ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଯାଅ ଏବଂ
ଏହି ଅପସନର ବ୍ୟବହାର ଅଭ୍ୟାସ କର ଏବଂ ତୁମର ଫାଇଲକୁ ପଠାଇବା ପାଇଁ ତୁମେ ଏହି ଅପସନକୁ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରିବ ବୁଝ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମର ସିଟ୍ରେ କିଛି ଡାଟା ରହିଛି। ଯଦି ତୁମେ ଏହାକୁ ଅନ୍ୟ କାହା ପାଖକୁ ପଠାଇବା ପାଇଁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ ଏହାକୁ ଇମେଲ ମାଧ୍ୟମରେ ପଠାଇ ପାରିବ। ଏଥିପାଇଁ ତୁମର କର୍ସରକୁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ ଟୁଲବାର୍କୁ ନେଇ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଏଜ୍ ଇମେଲ ଅପସନକୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ କିମ୍ବା ତୁମେ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ ଯାଅ ଏବଂ ଏଇଠାରେ ସେଣ୍ଡ ଅପସନକୁ ଯାଅ ତାପରେ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ଏଜ୍ ଇମେଲ ଅପସନ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏଥିପାଇଁ ତୁମର ସିଷ୍ଟମ ଆଉଟଲୁକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ ସହିତ ଲିଙ୍କ ହୋଇଥିବା ଆବଶ୍ୟକ। ତୁମେ ଯାହା ଦେଖିପାରୁଛ ଏଠାରେ ଗୋଟେ ବକ୍ସ ଆସିଛି ଏବଂ ଏହା ଦେଖାଯାଉଛି କି ତୁମର ସିଷ୍ଟମ ଆଉଟଲୁକ୍ ସହିତ ଲିଙ୍କ ହୋଇନାହିଁ। ତେଣୁ ତୁମ ପାଖରେ ଗୋଟିଏ ଆଉଟଲୁକ୍ର ଆକାଉଣ୍ଟ ଥିବା ଆବଶ୍ୟକ ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ଏହାକୁ ପଠାଇ ପାରିବ। ଏହିପରି ଭାବରେ ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ଅନ୍ୟ କାହା ପାଖକୁ ଇମେଲ ମାଧ୍ୟମରେ ପଠାଇ ପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ କ'ଣ ସବୁ କରିପାରିବ? ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ସମସ୍ତ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜାଣିପାରିବ, ଯେମିତିକି ଫାଇଲ୍ କେବେ ସେଭ୍ ହୋଇଥିଲା, କେଉଁ ତାରିଖରେ ଏହା ସେଭ୍ ହୋଇଥିଲା ଏବଂ କେଉଁ ସମୟରେ ଏହା ସେଭ୍ ହୋଇଥିଲା ଇତ୍ୟାଦି। ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ ଦେଇପାରିବ ଏବଂ ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ପାଇଁ ଗୋଟିଏ ପାସୱାର୍ଡ ମଧ୍ୟ ଦେଇପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର ଅଭ୍ୟାସ କର ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ ପାସୱାର୍ଡ କେମିତି ଲଗାଇବ ଦେଖାଅ। ଯଦି ତୁମକୁ କିଛି ଅସୁବିଧା ହେଉଛି ଅଧିକ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟର ପ୍ରପର୍ଟି ଅପସନ ବ୍ୟବହାର କରି ଏହାର ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକ ଜାଣିବା ପାଇଁ ତୁମର କର୍ସରକୁ ଫାଇଲ୍ ମେନୁକୁ ନେଇ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାପରେ ଏଇଠାରେ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନ ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ତୁମ ଆଗରେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଓପନ୍ ହେବ ଯେଉଁଠାରେ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ପ୍ରଥମେ ଜେନେରାଲ ଟ୍ୟାବ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଛି। ଏଇଠାରେ ଫାଇଲ୍ର ନାମ, ଫାଇଲ୍ର ଟାଇପ୍ କ'ଣ ଅଛି ଏବଂ କେବେ ଫାଇଲ୍ଟି ତିଆରି ହୋଇଥିଲା ଏହି ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକ ଏଠାରେ ରହିଛି। ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ବିଭିନ୍ନ ସୂଚନା ରହିଛି ଏବଂ ଯଦି ତୁମେ ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରୁଛ ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ ଏଥିପାଇଁ କିଛି ଟାଇଟେଲ୍ ଦେଇପାରିବ, ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ CS ଟାଇପ୍ କରାଯାଇଛି। କିଛି ସବଜେକ୍ଟ ଲେଖିପାରିବ ତୁମର ଇଚ୍ଛା ମୁତାବିକ, ଯେଉଁଭଳି ଏଠାରେ କ୍ଲାସ୍ 11 ଲେଖାଯାଇଛି। ସେଭଳି କିଛି କିୱାର୍ଡ଼ ଦେଇପାରିବ, କିଛି କମେଣ୍ଟ ମଧ୍ୟ ଦେଇପାରିବ। ସେହିପରି ଏଠାରେ ଅନ୍ୟ ଅପସନ୍ ରହିଛି କଷ୍ଟମ୍ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍, ଇଣ୍ଟରନେଟ୍, ଏଠାରେ ବିଭିନ୍ନ ଅପସନ୍ ରହି ତୁମେ ଦେଖିପାରିବ। ଏଠାରେ ରିଡାଇରେକ୍ଟ ଫ୍ରମ୍ ଦିସ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ, ଏଠାରେ ତୁମେ ସମୟ ଫିକ୍ସ କରିପାରିବ, ଏଠାରୁ କୌଣସି ଫାଇଲ୍କୁ ରିଡାଇରେକ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଏଠାରୁ ଫାଇଲ୍ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ। ଯଦି ଏଠାରେ ତୁମେ ଚାହିଁବ ଡୁ ନଟ୍ ରିଫ୍ରେଶ୍ ଅଟୋମେଟିକାଲି ଅପସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିପାରିବ କିମ୍ବା ରିଫ୍ରେଶ୍ ଦିସ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟକୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଏଠାରେ ତୁମେ ସମୟ ମଧ୍ୟ ଦେଇପାରିବ। ସେହିପରି ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପସନ୍ ରହିଛି ସିକ୍ୟୁରିଟି। ଏଥିପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏହାକୁ ଡୁ ନଟ୍ ରିଫ୍ରେଶ୍ ଅଟୋମେଟିକାଲିକୁ କ୍ଲିକ୍ କର, ତାପରେ ସିକ୍ୟୁରିଟି ଅପସନ୍କୁ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏଇଠାରେ ଅପସନ୍ ରହିଛି ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ, ଏହା ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କଲେ ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମକୁ ପାସୱାର୍ଡ ଦେବା ପାଇଁ ହେବ। ଏଠାରେ ପାସୱାର୍ଡରେ ତୁମେ ଗୋଟିଏ ପାସୱାର୍ଡ ଦେବ ଏବଂ ସେହି ପାସୱାର୍ଡକୁ କନଫର୍ମ ପାସୱାର୍ଡ ଜାଗାରେ ତାହାକୁ ଏଣ୍ଟର କରିବ, ତାପରେ ଓକେ ବଟନକୁ ପ୍ରେସ୍ କରିବ। ଏହାଦ୍ୱାରା ତୁମର ଫାଇଲ୍ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ ହୋଇଯିବ, ଅର୍ଥାତ୍ ସୁରକ୍ଷିତ ରହିବ। ଏଠାରେ ଓପନ୍ ଫାଇଲ୍, ରିଡ୍ ଅନ୍ଲିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିପାରିବ କିମ୍ବା ତୁମେ ଏହାକୁ ହଟାଇ ପାରିବ ଏବଂ ପ୍ରୋଟେକ୍ଟ କଲା ପରେ ତୁମେ ଏଥିରେ କୌଣସି ଚେଞ୍ଜେସ୍ କରିପାରିବ ନାହିଁ। ସେଭଳି ଏ ଅପସନ୍କୁ ହଟାଇ ଦିଅ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅପସନ୍ ରହିଛି ଷ୍ଟାଟିଷ୍ଟିକ୍ସ, ଯେଉଁଥିରେ ତୁମର ପେଜ୍ ସମ୍ବନ୍ଧରେ, ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ସୂଚନା ରହିଛି, କେତୋଟି ସିଟ୍ ରହିଛି, ନମ୍ବର ଅଫ୍ ସେଲ୍, ନମ୍ବର ଅଫ୍ ପେଜ୍, ଏହି ସୂଚନାଗୁଡ଼ିକ ରହିଛି। ଏହିପରି ଭାବରେ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଅପସନ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ତୁମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟ ବିଷୟରେ ସୂଚନା ପାଇପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ କହିପାରିବ ଯଦି ତୁମେ ତୁମର ସ୍ପ୍ରେଡ୍ସିଟ୍ ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ
कौनसी ऑब्जेक्ट किंबा बैकग्राउंड लगाया पई चाहिबो तेबे तुम्हें केउ ऑप्शन रा व्यवहार करिबो। तुम्हारा सीट रे गोटिए ऑब्जेक्ट किंबा गोटिए चित्र को लगाया पई तुमको गैलरी ऑप्शन रा व्यवहार करबा को हेबो। तुम्हें गैलरी ऑप्शन को दुईटी जगार बाहर करि परिबो। प्रथमटी तुम्हें एहाकु स्टैंडर्ड टूल बार रो व्यवहार करि करि परिबो एवं द्वितीय रे टूल्स मेनू रु तापर तुम्हें आ गोटे अलग सीट रे किछि चित्र को इनसर्ट करबा पई गैलरी ऑप्शन को किपरि व्यवहार करिबो देखाओ। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान गैलरी ऑप्शन को व्यवहार करी तुम्हें कौनसी चित्र को तुम्हारे डॉक्यूमेंट रो बैकग्राउंड रे दे परिबो। एथिपाई प्रथमे तुम्हें सीट टू को सिलेक्ट करो जाके ओटे नुआ सीट ओटे इधर कौनसी डाटा नहीं। एबे तुम्हें टूल्स मेनू को जाई गोटे थरो क्लिक करो तापर गैलरी ऑप्शन को क्लिक करो। या द्वारा तुम्हें देखि परिबो इठारे गैलरी पेज ओपन हो जिवो एवं इठारे किछि थीम रहिछि तुम्हें इठारु सिलेक्ट करि परिबो एवं तापर इठारे चित्र उडी को तुम्हें देखि परिबो एवं तुम्हें चाहुतिबा चित्र को सिलेक्ट करो। तापर राइट क्लिक करो इनसर्ट ऑप्शन को जाओ एवं इठारे लिंक ऊपर क्लिक करो। या द्वारा तुम्हारे चित्रटी तुम्हारे डॉक्यूमेंट रे पेज रे आसी जीवो जेमोर तुम्हें देखि पारुछो एवं यहा को बैकग्राउंड रे देबा पई तुम्हारा कर्सर को पुनर्बार तुम्हारा कर्सर को फॉर्मेट मेनू को ने क्लिक करो। तापर अरेंज ऑप्शन को जाओ एवं एठारे टू बैकग्राउंड ऊपर क्लिक करो। यहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो सही चित्रटी तुम्हारा पेज रो बैकग्राउंड रे आसी छि एवं एहा उपरे तुम्हें इठारे किछि टाइप करि परिबो जे भली वीडियो रे देखा दे छि तुम्हें एहा उपरे कोनसि तुम्हार डाटा लेखि परिबो। एही परि भाबरे तुम्हें बैकग्राउंड रे चित्र देई परिबो। वर्तमान तुम्हें तुम्हार सीट रे डाटा गुड़ी करू टोटल केमिति बाहर करिबो देखाओ जहार नाम समान अटे। जदि तुमको एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखो एवं तुम्हारा संदेह दूर करो। वर्तमान आम डाटा रे थिबा समान नाम रे वैल्यू गुड़ी को आमे किपरि मिसाइबा ताहा देखिबा। वर्तमान तुम्हें देखि परिबो सीट 1 रे इठे किछि डाटा रही छि एठारे पूर्व नाम सह समान करि एठारो नाम टाइप करो जे भली एठारे कनिका टाइप करा जाइछि ए नामटे पूर्वरो अछि एथिपई एठे डाटा किसी टाइप करो मैथ साइंस एथिप किसी डाटा टाइप करो एवं टोटल मार्क पर फॉर्मूला को कॉपी करो इठारे या द्वारा टोटल मार्क आसीज या पर गोटे ईमेल आई टाइप करो एवं यही ईमेल आईडी पूर्व ईमेल आईडी सहित तो समान नक अलग कर जो भाई इठारे कनिका डॉट 23 एट द रेट ऑफ जीमेल डॉट कॉम टाइप कराई से भली डेट ऑफ बर्थ मध्य तुम्हें अलग दियो। यह द्वारा आमे सठिक वैल्यू पाई परिबा। वर्तमान आमे कनिका नाम रे थिबा वैल्यू को बाहर करिबा एथि पई एठारे टाइप करो कनिका जे भली वीडियो रे देखा जाई छी। यहा परे एठारे आमे फॉर्मूला बाहर करिबा एथि पई समान चिन्ह दियो फॉर्मूला पई सम इफ फॉर्मूला व्यवहार करिबा एथि पई इठे टाइप करो सम इफ ब्रैकेट आरंभ करो रेंज रे इठारे स्टूडेंट्स नेम ए गुडी को सिलेक्ट करो सब नाम गुडी को सेमिकोलन दियो एवं क्राइटेरिया रे आमे नामटी को सिलेक्ट करिबा कनिका यहाँ परे सेमिकोलन दियो एवं सम रेंज रे टोटल मार्क रे कॉलम रे थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो। तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो
एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि पारिबो तुम्हारा डाटा रे दुईटी जगह रे कनिका अछि एवं सेमान करो टोटल मार्क जहाँ कि तुम्हें देखि पारिबो दुईटी अलग अलग अटे गोटे 187 एवं गोटे 164। एही दुईटी डाटा रो मिशन फल इठार आसी एपरि भाव रे तुम्हें सम इफ फॉर्मूला को व्यवहार करी गोटे कंडीशन रे वैल्यू बाहर करी परिबो। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुम्हारा डाटा रे डेट ऑफ बर्थ कॉलम रो जने व्यक्ति कर जन्म मास किपरि बाहर करिबो देखाओ। जदि तुमको डेट ऑफ बर्थ रु जन्म मास बाहर करिबारे किछ असुविधा हेउछि तेबे तुम्हें एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सीख। वर्तमान आमे डेज इन मंथ एवं डेज इन ईयर फॉर्मूला मध्यरे पार्थक्य कौन आमे इठार जानिबा। तुम्हें देखि पारिबो इठार किछ डेट रहिछि एवं इठार टाइप कर डेज इन मंथ एवं इठार तुम्हें सेल साइज को बड़ा करी परिबो तबरे टाइप करो इठारे डेज इन ईयर ए दुईटी फॉर्मूला में बाहर करिबा। वर्तमान इठारे फॉर्मूला पाई प्रथम याकू इठारे डेट रहिछि तुम्हें देखि परिबो प्रथम ए दुईटी को तुम्हें सिलेक्ट करी गोटे सेल ऊपर को नहीं पेस्ट करो कट करी ऊपर गोटे सेल ले पेस्ट करो एबे इठार प्रथम डेट रो आमे इठार वैल्यू बाहर करिबा एति पई समान चिन्ह दियो टाइप करो डेज इन मंथ तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं इठार डेट हिसाब रे प्रथम डेट टी को सिलेक्ट करो जाकि 12/12/2020 अटे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबे ठारे 31 आसिला कारण या डिसेंबर मास रे 31 दिन अटे एबे इठारे तुम्हारा कर्सर को के तळ को टाणो या द्वारा अन्य दुईटी डेट रो इठारे दिन रो संख्या इठारे आसी जिवो। सेई परी डेज इन ईयर फॉर्मूला इठा बाहर करिबा एथि पई इठारे समान चिन्ह दियो टाइप करो डेज इन ईयर तापर ब्रैकेट को आरंभ करो डेट हिसाब रे इठारे पुनर्बार डेट को सिलेक्ट करो तापर ब्रैकेट को क्लोज करो एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो इठारे 366 आछि एबे इठारे तुम्हारा कर्सर को रखी तळ को टाणो तुम्हें देखि परिबो प्रथम दुईटी डेट 366 दिन आछि कारण यह लीप ईयर अटे जाकि अधिवर्ष कह जाए तेणु इठारे 366 दिन आसी एवं 2011 वर्षटी लीप ईयर नुहे तेणु 365 दिन आईपर भाव में तुम्हें डेज इन मंथ एवं डेज इन ईयर फॉर्मूला व्यवहार करिपर। आमे लीप ईयर फॉर्मूलार व्यवहार कहीं थाउ लीप ईयर फॉर्मूलार व्यवहार कर तुम्हें वर्षर लिस्ट मध्य यह जापर किऊ वर्ष लीप ईयर अर्थात अधिवर्ष एवं केउं वर्ष लीप ईयर अर्थात अधिवर्ष नुहे। वर्तमान तुम्हें समस्ते तुमको कलम रे देखा जाइतबा तारीख गुड़ी को टाइप कर एवं कुह सेई गुड़ी को मध्यरु केउं वर्ष लीप ईयर अटे। आसो वर्तमान एही वीडियो को देखिबा एवं लीप ईयर फॉर्मूला रो व्यवहार केमिति करा जाय ताहा विषय रे अधिक सिखिबा। वर्तमान लीप ईयर अर्थात केउं वर्षटी अधिवर्ष अटे आमे ताहा बाहर करिबा। तुम्हें देखि परिबो इठारे तीनोटी डेट रहिछि एठारम बाहर करिबा एति पई फॉर्मूला पई प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप कर इज लीप ईयर ब्रैकेट आरंभ कर एवं डेट एठारे डेट सिलेक्ट कर जाकि 12/12/2020 अटे ब्रैकेट को क्लोज कर एंटर बटन को दबाओ। इटे एक आसुचि देखि परिबो एबे ब्लैक डॉट पाखरे तुम्हारा कर्सर को रखी तळ को टाणो या द्वारा
अन्य दुईटी डेट रे मध्ये वैल्यू आसी तुम्हें देखि पार एक आसुच्छ अर्थात ता अधिवर्ष अटे जोठे जीरो आसुच्छ ता अधिवर्ष अर्थात लीप ईयर नुहे। एहिपरि भावे तुम्हें इज लीप ईयर फर्मूला को व्यवहार कर लीप ईयर बाहर करिपार कौन तुम्हें कहीपर डेज इन ईयर एवं डेज इन मंथ फर्मूला मध्य पार्थक्य कौन अटे। डेज इन ईयर फर्मूलार व्यवहार कर तुम्हें दुईट वर्ष मध्य दिन गुड़ी बाहर करिपार एवं डेज इन मंथ फर्मूलार व्यवहार कर गोटे तारीखर से ही मसर दिन गुड़ी बाहर करिपार। वर्तमान तुम्हें इनसर्ट करिथिबा नुआ तारीख गुड़िक फर्मूला गुड़िकर किपर व्यवहार कर देखाओ। जदि तुमको किसी असुविधा होबे यही वीडियो को देख। वर्तमान आमे डेज इन मंथ एवं डेज इन ईयर फर्मूला मध्य पार्थक्य कौन आम ये जानवा। तुम्हें देखिपर यार किसी डेट रही टाइप कर डेज इन मंथ एवं यार तुम्हें सेल साइज को बड़ कर टाइप कर ये डेज इन ईयर ये दुईट फर्मूला बाहर करवा। वर्तमान यार फर्मूला प्रथम या इठार डेट रही तुम्हें देखिपर प्रथम युईट को तुम्हें सिलेक्ट करी गोटे सेल ऊपर को नहीं पेस्ट करो कॉपी करी कट करी ऊपर गोटे सेल ले पेस्ट करो कर प्रथम डेट रम ये वैल्यू बाहर करवा सामान चिन्ह दियो टाइप करो डेज इन मंथ तापर ब्रैकेट को आरंभ करो एवं ये डेट हिसाब से प्रथम डेट टी सिलेक्ट करो जहाँकि 12/12/2020 अटे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर यार 31 आसला कारण यह डिसेंबर मास 31 दिन अटे एवं तुम कर्सर को रखी तौक टाण यह द्वारा अन्य दुईटी डेट रही दिन संख्या यार आसीजपर डेज इन ईयर फर्मूला बाहर करवा एपाई सामान चिन्ह दि टाइप कर डेज इन ईयर तापर ब्रैकेट को आरंभ कर डेट हिसाब से यार पुनर्बार डेट को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखिपर यार 366 आसमे तुम्हारा कर्सर को रखी तौक टाण तुम्हें देखिपर प्रथम दुईट डेट 366 दिन आसान यह लीप ईयर अटे जहाँकि अधिवर्ष कह जाए तेणु यठार 366 दिन आसं 2011 वर्षटी लीप ईयर नुहे तेणु 365 दिन आसपर भाव में तुम्हें डेज इन मंथ एवं डेज इन ईयर फर्मूला व्यवहार करपर कौन तुम्हें कहीपर फाइंड एवं सर्च फर्मूला मध्य पार्थक्य कौन अटे। जेतेबेले तुम्हें तुम्हार टेक्स्ट रे गोटे शब्द किंबा किसी सिंबल को खोजापी चाहूछ तुम्हें फाइंड फर्मूलार व्यवहार करिबो। जेतेबेले कि तुम्हें खोजापी चाहूबा शब्द किंबा सिंबल को तुम टेक्स्ट रे देखा जाउथिया भली तुमको सठिक टाइप करिबापी हेबो एहा केस सेंसिटिव अटे। सर्च फर्मूला मध्य फाइंड फर्मूला भली काम करिथाय किंतु यह केस सेंसिटिव नुहे माने एथिरे तुम्हें बड़ अक्षर किंबा छोट अक्षर किंबा उभय को मिसाई मध्य लेखि पारिबो। वर्तमान दिया जाइथिबा ईमेल आईडी रु @ चिन्ह पर्यंत समस्त कैरेक्टर गुड़िकर पोजिशन कौन कुह आस वर्तमान यही दुईटी फर्मूला को केमिति व्यवहार करा जाए यही वीडियो रे देखिबा। वर्तमान फाइंड फर्मूला को व्यवहार करने एज कलम फर्मूला समान चिन्ह दियो तापर टाइप कर फाइंड ब्रैकेट आरंभ कर एवं डबल इनवर्टेड कमा मध्य तुम्हें
সেই শব্দক রখ কিংবা সেই লেটর কু রখ যা তুমি খোঁজা চাহছ, যেভাবে এখানে এন টাইপ করা যাই, তাপরে সেমিকলন দিও, তাপরে যেউথিরু খোঁজা চাহছ সেই শব্দক সিলেক্ট কর, যেভাবে সচিন কু সিলেক্ট করা যাই, ব্রেকেট ক্লোজ কর, এন্টার বটন কু দবাও। তুমি দেখিপার এটি ছ আসিলা, অর্থাৎ ছ নম্বর স্থানরে এন অছি। যদি তুমি এই ছোট অক্ষর এন কু হটাই এটার ফর্মুলারে বড় অক্ষরে এন লেখুছ, তেবে এহা আসিব না। তুমি দেখিপার যদি এখানে এন টাইপ করি এন্টার বটন কু দবাওছ, তেবে এহা এখানে কোনসি ছ করিব, এখানে কোনসি ভ্যালু আসিব না, কারণ ফাইন্ড ফর্মুলাটি কেস সেনসিটিভ অটে, অর্থাৎ ছোট অক্ষর কিংবা বড় অক্ষর ধ্যান দিয়ে তুমি এন্টার করিব। এবং তুমি দেখিপার যে তুমি সর্চ ফর্মুলা ব্যবহার করছ, এখানে সমান চিহ্ন দিও, টাইপ কর সর্চ, ব্রেকেট আরম্ভ কর, ডবল ইনভার্টেড কমা মধ্যে এখানে ক্যাপিটাল এন টাইপ কর, তারপরে সেমিকলন দিও এবং পুনর্বার সেই শব্দটি সিলেক্ট কর, ব্রেকেট ক্লোজ কর, এন্টার বটন দবাও। তুমি দেখিপার এইখানে ভ্যালু আসিগলা, কারণ সর্চ ফর্মুলা কেস সেনসিটিভ নুহে। তেণু যদি তুমি ফাইন্ড ফর্মুলা কু ব্যবহার করছ, তবে কেস সেনসিটিভ অটে, তেণু এতে ছোট অক্ষর কিংবা বড় অক্ষর ধ্যান দিয়ে এন্টার করিব। বর্তমান আমি এখানে এট দি রেট সিম্বলর পজিশন বাহার করিবা ইমেল আইডি, সেথিপাই সমান চিহ্ন দিও, তারপরে টাইপ কর ফাইন্ড, ব্রেকেট আরম্ভ কর, ডবল ইনভার্টেড কমা মধ্যে এট দি রেট কু টাইপ কর, সেমিকলন দিও, টেক্সট পাই এখানে ইমেল আইডি কু সিলেক্ট কর, তারপরে ব্রেকেট কু ক্লোজ কর এবং এন্টার বটন কু দবাও। তুমি দেখিপার এখানে দশ আসিলা, অর্থাৎ এট দি রেট সিম্বলটি ইমেল আইডি দশম স্থানরে অছি। যদি তুমি চাহিব এখানে ফর্মুলা বার কু যাই ফাইন্ড কু হটাই এখানে সর্চ লেখিপার, এবং যদি তুমি সর্চ ফর্মুলা ব্যবহার করছ তবে এখানে এবং এন্টার বটন দবাওছ, তুমি দেখিপার এখানে মধ্যে টেন আসিলা, কারণ এহা দশম স্থানরে অছি। এবং যদি তুমি এখানে তোমার কর্সর কু রাখি তলকু টানুছ, তবে অন্য সেল গুড়িকরে অন্য ইমেল আইডির এট দি রেট কেউ জায়গায় অছি তাহা এখানে আসিযিব। এইপরি ভাবে তুমি ফাইন্ড এবং সর্চ ফর্মুলা কু ব্যবহার করিপারিব। তাপরে তুমি সমস্তে তোমার নিজের ইমেল আইডি রু তোমার প্রথম নামর পজিশন কেমিতি খোঁজিব দেখাও। যদি তোমাকে কিছু অসুবিধা হেউছি, তেবে এহাকু কিপরি করাযিব দেখিবা পাই এই ভিডিও কু দেখ। বর্তমান আমি এইখানে প্রথম নাম বাহার করিবা ইমেল আইডি রু, যাকে লেফট ফর্মুলা ব্যবহার করি। এথিপাই তুমি এখানে আই কলমরে এখানে প্রথমে সমান চিহ্ন দিও, টাইপ কর লেফট, ব্রেকেট কু আরম্ভ কর এবং এখানে টেক্সট কু সিলেক্ট কর যাকে ইমেল আইডি অটে, সেমিকলন দিও। তুমি এখানে বাম পাখর কতটি সংখ্যা চাহুছ তা এখানে এন্টার কর, তারপরে ব্রেকেট কু ক্লোজ কর। তুমি দেখিপার এখানে নামটি আসি যাই এন্টার বটন দবাইবা পরে। যদি অন্য ইমেল আইডি গুড়িকরে নাম গুড়ি ছ অঙ্ক বিশিষ্ট নথিব, ছ ডিজিট বিশিষ্ট নথিব, তেবে প্রথম নামটি আসিব না। তেণু এখানে আমি অন্য ফর্মুলা ব্যবহার করিবা, যাকি প্রথমে সমান চিহ্ন দিও, লেফট টাইপ কর, ব্রেকেট আরম্ভ কর এবং ইমেল আইডি কু সিলেক্ট কর, তারপরে সেমিকলন দিও। এইখানে আমি ফাইন্ড ফর্মুলা কু ব্যবহার করিবা, এসহ এথিপাই টাইপ কর ফাইন্ড, ব্রেকেট আরম্ভ কর, ডবল ইনভার্টেড কমা মধ্যে ডট টাইপ কর, কারণ ডট র বাম পাখর শব্দক আমি চাহুছু, তারপরে সেমিকলন দিও, তারপরে টেক্সট পাই ইমেল আইডি কু পুনর্বার সিলেক্ট কর এবং ব্রেকেট কু ক্লোজ কর। এবে এখানে মাইনস ওয়ান দিও, কারণ আমি ডট কু মধ্যে চাহু না। তারপরে ব্রেকেট কু ক্লোজ কর এবং এন্টার বটন কু দবাও। এবে যদি তোমার এখানে কর্সর কু রাখি তলকু টানুছ, তবে তুমি দেখিপার সবু ইমেল আইডির প্রথম নাম গুড়ি এখানে আসি যাই। এইপরি ভাবে তুমি লেফট ফর্মুলা কিংবা লেফট সহিত ফাইন্ড ফর্মুলা কু ব্যবহার করি ইমেল আইডি রু নাম গুড়ি বাহার করিপার। বর্তমান তুমি সমস্তে সলভরর ব্যবহার করি স্যালারির টোটাল কু তুমি চাহুথিবা অনুসারে কিপরি চেঞ্জ করিব দেখাও।
जदि तुमको किसी असुविधा होबे एही वीडियो को देख एवं एहाकु किपरी कराजिबो सिखो। वर्तमान सॉल्वर ऑप्शन को व्यवहार करी कौन से वैल्यू को टारगेट वैल्यू सहित मिसाइबा तुम्हें देखि पारिबो एठार किछि डाटा रहिछि जेउथिरे चारोटी मासर सैलरी रहिछि एवं गोटे टारगेट सैलरी अछि जाकि 1,40,000 एवं तुम्हें देखि पारिबो एठि चारोटी मास रहिछि जून जुलाई अगस्त सेप्टेम्बर एवं यार सैलरी रहिछि। वर्तमान आम चारोटी मासर सैलरी केते ताहा बाहर करिबा एथिपाई समान चिन्ह दियो टाइप कर सम ब्रैकेट आरंभ कर चारोटी मासर सैलरी को सिलेक्ट कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि पारिबो ए आसिला 1,06,600 एबे एहार वैल्यू को आम सॉल्वर द्वारा 1,40,000 करिबा एथिपाई प्रथमे ए सेल को सिलेक्ट कर जो थे सम रो वैल्यू बाहरी तापर टूल्स मेन को जाओ तापर इठारे सॉल्वर ऑप्शन को क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो इठारे तुम्हें देखि पारिबो पूर्वरु फॉर्मूला सेल टी को सिलेक्ट हो रही एबे इठारे वैल्यू ऑफ को सिलेक्ट कर एवं इठारे टारगेट वैल्यू टाइप कर जाकि 1,40,000 अटे। तापर इठारे चेंजिंग सेल को सिलेक्ट कर क्यों सेल को तुम्हें चेंज करिया पई चाहुछो गोटे किंबा दुईटी इठारे दुईटी सेल को सिलेक्ट करा जाइछि या पर इठारे सॉल्व ऑप्शन ऊपर क्लिक कर या द्वारा तुम्हें देखि पारिबो गोटे बॉक्स आसिबो इठारे कीप रिजल्ट ऊपर गोटे थरो क्लिक कर कारण आम चेंज करिया पई चाहुछो रिजल्ट को बाहर करिया पई या द्वारा तुम्हें देखि पारिबो जून मासर सैलरी परिवर्तन होई जाइछि जुलाई कमी जीरो होई जाइछि एवं यार सम रो वैल्यू टारगेट वैल्यू सहित समान हो यहीपरी भाव तुम्हें सॉल्वर ऑप्शन को व्यवहार करिपर। वर्तमान तुम्हें डाटा रे नेम कलम रु गोटे नाम केते थर अच्छी तहार काउंट तुम्हें किपरी बाहर करिबो देखाओ। वर्तमान तुम्हारा डाटा रु कौन सी डाटा केते थर रिपीट होई बाहर करिया पई तुम्हें काउंट इफ फॉर्मूला को व्यवहार करिपर गोटे कंडीशन दे एबे आम पाखर जो डाटा रही तुम्हें देखि पार कनिका इथरे दुई थर अच्छी ये फॉर्मूला द्वारा बाहर करिबा एथिपाई इठार समान चिन्ह दियो टाइप कर काउंट इफ ब्रैकेट को आरंभ कर रेंज हिसाब रे इठारे स्टूडेंट्स नेम जो रही से डाटा को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो एवं क्राइटेरिया हिसाब रे इठारे कनिका नेम टी को सिलेक्ट कर तापर ब्रैकेट क्लोज कर एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि पारिबो इठारे वैल्यू आसिला 2 अर्थात कनिका इथिरे 2 थर अच्छी एहिपरि भावरे तुम्हें काउंट इफ फॉर्मूला को व्यवहार करी तुम्हारा डाटा रु वैल्यू बाहर करि पारिबो। वर्तमान तुम्हें तुम्हारा सैलरी टोटल रु सैलरी अमाउंट रो प्रथम द्वितीय एवं तृतीय रैंक किपरि बाहर करिबो देखाओ। जदि तुमको यह करिबा पई किछि असुविधा होउछि तेबे तुम्हें एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सिखो। वर्तमान आमर डाटा रु रैंक वाइज आम सैलरी बाहर करिबा एथिपाई इठारे सीट 2 रे इठारे किछि तुम्हें डाटा इठारे इनसर्ट कर एथिपाई प्रथम इठारे टाइप कर नेम एवं एही नेम कलम रे किछि नाम टाइप कर जो भाई टाइप कराई ए बी सी डी ए भाई भाव ए बी सी डी ई एफ इस भाव यहपर भाव नाम किसी टाइप कर तापर इठारे सैलरी टाइप कर एन कलम रे एवं इठारे किसी सैलरी अमाउंट इठारे किसी एंटर कर जो भाई वीडियो रे देखा जाए नाम गुड़िक भाव किसी सैलरी इठारे एंटर कर
यहाँ पर आम रैंक वाइज सैलरी बाहर करवा प्रथम रैंक द्वितीय रैंक से यठार प्रथम टाइप कर रैंक एवं यठार टाइप कर सैलरी एवं रैंक रे यठार टाइप कर वन टू एवं थ्री एबे इठारे सैलरी बाहर करवा प्रथम रैंक रे क्यों सैलरी आसुची ए समान चिन्ह दियो टाइप कर लार्ज ब्रैकेट आरंभ कर एवं डाटा डाटा रे सैलरी कलम रे थिबा वैल्यू गुड़ी को सिलेक्ट कर सेमी कलम दियो इठारे रैंक अर्थात प्रथम रैंक इठारे रैंक पई रैंक वन को सिलेक्ट कर ब्रैकेट दियो एंटर बटन को दबाओ इठारे तुम्हें देखि पारिबो सैलरी कलम रे थिबा वैल्यू गुड़ी करू प्रथम सैलरी इठारे प्रथम रैंक सैलरी इठारे आसी जिवो एवं इठारे तुम्हार कर्सर को रखी तल को टाण या द्वारा एवं इठारे द्वितीय रैंक एवं तृतीय रैंक सैलरी इठारे आसी जिवो एही परि भाबरे तुम्हे लार्ज फॉर्मूला को व्यवहार कई रैंक वाइज वैल्यू बाहर करि परिबो। वर्तमान तुम्हे समस्ते द्वितीय रो एवं द्वितीय कलम रो वैल्यू को पाइबा पई तुम्हें किपरि गोटे फर्मूलार व्यवहार कर देखाओ जदि तुमको किसी असुविधा होई वीडियो को देख एवं यह किपरि सीख तापर तुम्हें समस्ते तुमर डाटार पंचम कलम ठारु डाटा को आउ गोटे अलग सीट को आई एज लुकअप फर्मूलार व्यवहार किपरि कर देखाओ जदि तुमको यह किसी असुविधा हो तेबे तुम्हें एही वीडियो को देख एवं से सीख। वर्तमान कौन सी गोटे सेल रो वैल्यू को बाहर करिबा पई वर्तमान एठारे में फॉर्मूला व्यवहार करिबा वर्तमान एठारे एथिपई एठारे टाइप कर समान चिन्ह दियो टाइप कर इनडायरेक्ट तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर एबे आमे एठारे एड्रेस फॉर्मूला को व्यवहार करिबा एथिपई टाइप कर एड्रेस ब्रैकेट आरंभ कर एवं रो पई रो फॉर्मूला को व्यवहार कर टाइप कर आर ओ डब्ल्यू तापरे एठारे ब्रैकेट आरंभ कर एवं रेफरेंस रे एठारे सही सेल को सिलेक्ट कर जहार वैल्यू बाहर करने जाऊ अर्थात सौरभ सेल को सिलेक्ट कर ब्रैकेट क्लोज कर सेमिकलन दियो तापरे कलम टाइप कर ब्रैकेट आरंभ कर पुनर्बार सही सेल को सिलेक्ट कर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं इठारे सेमी कलन दियो एवं इठारे टाइप कर फॉर तापरे ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि पारिबो सही सेल रो वैल्यू इठारे आसी जहाँकि सौरभ अटे। यहीपरि भाव तुम्हें गोटे पर्टिकुलर सेल रो वैल्यू बाहर करिपारिबो। तापरे तुम्हें समस्ते तुमर डाटार पंचम कलम ठारु डाटा को आउ गोटे अलग सीट को आणिबा पई एज लुकअप फर्मूलार व्यवहार किपरि करिबो देखाओ जदि तुमको यह करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे तुम्हें एही वीडियो को देख एवं सेथिरु सीख। वर्तमान आमे कौनसी गोटे रो रो डाटा बाहर करिबा पई आमर डाटा गुड़िक मध्यरु आमे एठारे फॉर्मूला व्यवहार करिबा एथिपई एही डाटा गुड़िकरु प्रथम रो रो डाटा को सिलेक्ट कर तापर याकु कॉपी कर यहाँ पर सीट थ्री को जाओ एवं एठारे याकु पेस्ट कर पेस्ट करिया एडिट मेनू को तुम्हें व्यवहार कर पारिबो जो भाई वीडियो रे देखा जाए किंबा शॉर्टकट कमांड व्यवहार कर पारिबो। वर्तमान एठारे एही प्रथम रो रु आमे आम डाटा रु आ गोटे रो रो वैल्यू बाहर करिबा एथिपई एठे टाइप कर प्रथमे समान चिन्ह दियो टाइप कर भी लुकअप ब्रैकेट आरंभ कर एठारे आमे एज लुकअप जगह भी लुकअप टाइप करिबा देखिबा कौन होउछि
तापर ये सर्च क्राइटेरिया स्टूडेंट नेम यही सेल टी सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो तापर सीट वन को जाओ एवं यठार जो रो रो डाटा बाहर करने चाहच से प्रथम तुम संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट कर तापर सेमिकलन दियो तापर जो रो रो डाटा को बाहर करने जाऊ तार नंबर टाइप कर अर्थात तुम देखिपर यठार तुम्हें टाइप कर पांच अर्थात पांच नंबर रो रे कनिकार डाटा गुड़िक बाहर करवा पांच टाइप कला सेमिकलन दियो जीरो टाइप कर ब्रैकेट को क्लोज कर एवं एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखिपर यह केवल ईमेल आईडी आसला कारण आम भि लुकअप टाइप करिछु तेणु यठार सठिक भैल्यू आसला ना तेणु यठार फर्मूला बार को जाई इठार भि जगार एज टाइप कर एवं तुम्हें देखिपर यठार एज टाइप कलापर एंटर बटन को दबावापर यठार भैल्यू आसीज जहाँकि नामटे आसब कनिका एवं जदि तुम्हें ये सेल को सिलेक्ट कर यठार तुम कर्सर को रखु एवं डाण को टाणु तेब तुम्हें देखिपर यठार कनिकार संपूर्ण डाटा गुड़िक यठार आसीज सब सेल गुड़िकर जो भाई तुम्हें भिडर देखिपर यहपरी भाव तुम्हें तुम कौन सी डाटा रु फर्मूला को व्यवहार कर कौन सी पर्टिकुलर रो वैल्यू को बाहर करिपर एवं भि लुक फर्मूला को व्यवहार कर तुम्हें कलम रो डाटा गुड़िक बाहर करिपर आमे आज क्लास यठार शेष करवा तुम्हें समस्ते तुम फाइल को सेव कर एवं ताकु बंद कर एवं तापर तुम कंप्यूटर को बंद कर तुम्हें समस्ते परवर्ती क्लास रे उपस्थित रहिबो जेमिति कि तुम्हें समस्ते जानिछो आसंता क्लास रे तुमर प्रैक्टिकल परीक्षा हेबो जदि तुम मानक मध्यरु केही अनुपस्थित रहिबो तेबे तुम्हें लिखित परीक्षा देई पारिबो नाही। आजर क्लास रे तुम्हें समस्ते क्याल्क किंबा स्प्रेडशीट रो एडवांस भागर किछि ऑप्शन गुड़िक विषय रे अभ्यास करिलो कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।